जय हिंद दोस्तों मैं शुभांगी सुक्रे आप सभी का स्वागत करती हूँ टिक्कर मराठी एस एस सी एग्जाम जी डी के लिए हमने हिंदी व्याकरण की सीरीज चालू की है आज का है हमारा बारहवा लेक्चर ग्यारह लेक्चर पहले हो चुके हैं इसमें हमने ज्यादा से ज्यादा पीवाई क्यू लिए है ताकि बच्चों को पता चले कि हिंदी व्याकरण में एस एस सी जी डी में कौन से कौन से टॉपिक में कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं ठीक है थीके? तो आज का लेक्चर शुरू करने से पहले जो स्टूडेंट आए हैं तो उन्होंने ये जो लेक्चर चालू हुआ है इसकी लिंक शेयर कीजिए आपने फ्रेंड्स तक सबको गुड आफ्टरनून चला पटापट सगळ्यांनी लेक्चरची लिंक शेअर करायची आहे डिस्कशन ग्रुप तुम्ही बनवला असेलच अभ्यासासाठी मग तिथे या लेक्चरची लिंक शेअर करायची आहे खूप महत्वाचे लेक्चर होत आहेत कारण एस एस नुकतंच नोटिफिकेशन निघून फॉर्मही भरून झालेले आहेत मुलांचे ठीक आहे मग यासाठी आपला प्रत्येक विषयाचा अभ्यास इथे भेटत आहे खूप महत्वाचं आहे ठीक आहे जाऊया आपण आपल्या पहिल्या प्रश्नाकडे पहिला प्रश्न काय हिंदी व्याकरणचा विकल्प मेसे निम्नलिखित वाक्यांश केलीये उपयुक्त शब्द चुने आता उपयुक्त शब्द सांगितले म्हणजे आपल्याला याच्यातून निश्चित कळत नाही समानार्थी विचारलाय की विरुद्धार्थी विचारलाय मग उपयुक्त म्हणजेच काय तर जो शब्द असेल त्या शब्दाला काय करायचंय आपल्याला त्या शब्दाला अर्थाचा शब्द ओळखायचा आहे ठीक आहे तर में से विकल्प के लिए उपयुक्त शब्द चुने पहिला प्रश्न काय है जो से परे हो जो से परे हो उसे क्या कहते हैं अतिंद्रिया ज्ञानेंद्रिय जितेंद्रिय <coughs> कौन सा पर्याय सही होगा हुँ? चार पर तुम कौन तो उत्तरी है उत्तर बराबर <coughs> जो इंद्रियों से परे हो उसे कहते हैं अतन्द्रिय अतिय नहीं है क्या है यहाँ पे अतिय उसे कहते हैं पर्याय एक बराबर आगे का क्वेश्चन निम्नलिखित वाक्य में रेखांकित अंश के स्थान पर विकल्पों में से सबसे उपयुक्त शब्द का चयन कीजिए यहाँ पर भी वही करना है हमें कि वाक्य में जो एक महत्वपूर्ण शब्द है उसका पर्यायवाची शब्द यहाँ पे हमें ढूंढना है जो उपयुक्त रहेगा वाक्य का अर्थ पूर्ण करने के लिए ठीक है शोक है कि मैं आपके पत्र का उत्तर नहीं दे सका ठीक है तो यहाँ पे क्या आएगा पता खुशी कष्ट और छेद पर्याय में से हमें पता चलता है कि शोक का पर्यायवाची शब्द हमें ढूंढना था तो शोक यानी कि दुख तो दुख में हिंदी को क्या कहते हैं? हिंदी में क्या कहते हैं दुख को कौन सा आंसर सही होगा सॉरी खेद में यहाँ पे क्या है खेद आएगा क्या खेद दुख यानी कि खेद मुझे खेद है कि मैं आपके पत्र का उत्तर नहीं दे सका पर्याय कौन सा बराबर आएगा चार छेद नहीं आएगा यहाँ पे क्या है खेद शोक का पर्यायवाची शब्द ढूंढना था हमें ठीक है पर्यायवाची यानी कि समानार्थी शब्द कौन सा रहेगा छेद पर्याय चार बराबर आगे का क्वेश्चन गंगा नदी भारत देश में हजारों लोगों की जीवनदाय है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द गंगा का पर्यायवाची शब्द नहीं है मतलब समानार्थी शब्द जो नहीं है वही हमें ढूंढना है तीन समानार्थी रहेगा एक नहीं रहेगा ठीक है गंगा नदी का समानार्थी जो नहीं है हंस जा देव पगा विष्णुपदी सुरसरिता कौन सा आएगा जो पर्यायवाची नहीं है गंगा का हुँ? कौन सा पर्याय योग्य जा बाकी देवपगा विष्णुपदी सूर्य सरिता इसमें हमें पता चलता है कि क्या है गंगा नदी का पर्याय शब्द है पर्याय पहला जा नहीं है इसलिए पर्याय एक हमारा बराबर आएगा जिनको लेक्चर पसंद आता है वो लेक्चर को लाइक करना ना भूले आगे का क्वेश्चन सिंह की सवारी सबके बस की बात नहीं है ठीक है सिंह की सवारी सबके बस की बात नहीं है उस विकल्प का चयन कीजिए जो उपरोक्त वाक्य में रेखांकित शब्द का पर्यायवाची शब्द नहीं है ठीक है क्या करना है अभी यहाँ पे पर्यायवाची शब्द जो नहीं है वो ढूंढना है हमें <coughs> सिंह शब्द के तीन पर्यायवाची शब्द दिए है एक कौन सा नहीं हो, होगा सिंह का खुद सिंह समानार्थी रहेगा रहेगा ठीक है मराठी में सीखा है हमने केसरी वनराज ये सिंह के समानार्थी शब्द है पर्यायवाची शब्द है एक ही नहीं है जो है मणि तो हमारा बराबर आंसर कौन सा रहेगा ऑप्शन थ्री आगे का क्वेश्चन देखने के पहले एसएससी जीडी के लिए हमारे लेक्चर चालू है हमारा जो नया चैनल है उसपे क्या है चैनल का नाम टिक्कर मराठी एस एस सी एग्जाम नया चैनल है जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तुरंत सब्सक्राइब कीजिए बिकॉज सभी सब्जेक्ट के लेक्चर इस लेक्चर पे इस चैनल पे हमारे होते हैं ठीक है आगे का क्वेश्चन सारे शरीर की हड्डियां का ढांचा वाक्यांश के लिए सार्थक शब्द है सारे शरीर की हड्डियों का जो ढांचा रहता है उसे क्या कहते हैं शरीर की हड्डिया कंकाल हड्डी का मांसपेशी। ढांचापेशी सा हम्म सारे शरीर की हड्डियों का जो ढांचा रहता है उसे क्या कहते हैं? सब नया है आपके लिए मालूम है ठीक है तो ज्यादा ज्यादा दिमाग पर जोर ना दीजिए सारे शरीर के हड्डिया का ढांचा जो है उसे कहते हैं कंकाल ऑप्शन दो बराबर आगे का क्वेश्चन जो कहा गया है वाक्यांश के लिए सार्थक शब्द कौन सा रहेगा जो कहा गया है उसे क्या कहते हैं अकश्य कल्पित कथित वचनातिल जो कहा गया है उसे क्या कहते हैं जो सिर्फ सिर्फ कहा गया है प्रूफ नहीं है उसका कोई भी सिर्फ किसने कहा है हमने सुना है कथित कहते है उसको क्या कथित ऑप्शन कौन सा बराबर है ऑप्शन तीन बराबर आगे का क्वेश्चन निम्नलिखित में से अशुद्ध वाक्य कौन सा है अशुद्ध वाक्य कौन सा रहेगा यह हमें ढूंढना है कोयल पेड़ में बैठी है पेड़ में बैठी है ठीक है अंजना ने नई साड़ी खरीदी वसुंधरा बहुत सुरीला गाती है सुमेश आज छुट्टी पर है कौन सा वाक्य अशुद्ध लिखा गया है ठीक है सुरीला गति नहीं है यहाँ पे थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक हो गए ठीक है गाती गाना गाती है कैसे गाती है सुरीला गाती है तो कौन सा अशुद्ध वाक्य है हमारा सबसे पहला मैंने बताया था कोयल पेड़ में बैठी है या पेड़ पर बैठी है पेड़ के ऊपर बैठती है ना या पेड़ में पेड़ के अंदर बैठती है कोई तो यह वाक्य क्या है अशुद्ध लिखा गया के। पेड़ में नहीं चाहिए था क्या चाहिए था पेड़ पर चाहिए था ठीक है पर ऑप्शन कौन सा बराबर है पर्याय पहला योग्य आगे का क्वेश्चन ऑफिसर ने कर्मचारी को फाइल लाने का आदेश दिया इस वाक्य में प्रयुक्त आदेश शब्द का अर्थ क्या है आदेश यानी कि छोटों को भड़काना आज्ञा पालन के लिए कहना अपने कर्मचारियों की अवज्ञा करना और अपने से छोटों को डांटना आदेश यानी कि क्या दिया है उनको आदेश दिया मतलब क्या किया है हम्म, आदेश दिया है मतलब हमने जो कहा है वो करने के लिए बोला है मतलब आज्ञा का पालन करने के लिए बोल आहे आज्ञा पालन केलीये के कहना याने कि आदेश देना पर्याय दो बराबर मित्रांनो ज्यांना सेशन आवडतंय मनापासून लाईक करायचंय कारण हिंदी व्याकरण मी शिकवते तुम्हाला मराठी प्लस हिंदी असं शिकवत आहे पहिल्यांदाच एस एस सी जीडी मराठीतून होते त्यामुळे आपले बरेच विद्यार्थी मित्र ही एक्झाम देणार आहेत तर त्यांच्यासाठी माझा हा खटाटोप आहे की मी मराठी व्याकरण शिकवत असून सुद्धा हिंदी व्याकरण तुमच्यासाठी शिकवायला घेतलंय तर ज्यांना आवडत असेल लाईक करा आणि सेशन शेअर करा ठीक आहे पुढचा प्रश्न निम्न विकल्पों में मेसे अशुद्ध वाक्य छाटीये म्हणजे हिथ पण तेच करायचंय आपल्याला छाटायचंय काटायचे ओळखायचे म्हणजे अशुद्ध वाक्य पर्याय निवडायचा लडकी पुस्तक पडती उस पर दया है सीता को नाटक अच्छा लगा कौन सा वाक्य अशुद्ध है हम्म अशुद्ध वाक्य रहेगा लड़की पुस्तक पढ़ती है बराबर है श्रीलिंगी है तो पढ़ती है आएगा हम्म मुझे उस पर दया है और सीता को नाटक अच्छा लगा नाटक पुलिंगी है तो अच्छा अच्छी नहीं आएगा अच्छा आएगा तो कौन सा अशुद्ध वाक्य है लड़के ने घर जाना है यहाँ पे क्या आएगा लड़के को घर जाना है ठीक है पर्याय कौन सा बराबर है अशुद्ध वाक्य कौन सा है पर्याय दो में से इसलिए हमारा राइट आंसर कौन सा रहेगा ऑप्शन टू आगे का क्वेश्चन देखने के पहले एंड ऑफ ईयर इल चालू है हमारे इधर ठीक है तो हमारे मराठी के जो कुछ बैचेस है उस पर फोर्टी परसेंट डिस्काउंट दिया है हैस सी जी डी की फास्टैग बैच है हमारी उसकी फी वन फोर डबल नाइन थी लेकिन फोर्टी परसेंट डिस्काउंट देने के बाद उसकी फी आपको मिलेगी एट डबल नाइन में यह पूरी बैच आपको लाइव बैच मिलेगी इसमें सब सब्जेक्ट अवेलेबल रहेंगे इसके लिए आपको कूपन कोड यूज करना है DEC40 फोर जीरो और ये ऑफर सिर्फ आपको इकतीस दिसंबर तक ही मिलेगी बाद में आप एक जनवरी को कोर्स लेने के लिए आ गए तो आपको वन फोर डबल नाइन ही पे करना पड़ेगा तो जिन्होंने अभी तक बैच नहीं ली है एट डबल नाइन में आपको मिलेगी ले लीजिए आगे का क्वेश्चन हमारा निरक्षर शब्द का विलोम शब्द क्या होगा विलोम यानी कि विलोम मतलब विरुद्धार्थी शब्द हमें ढूंढना है निरक्षर जिनको लिखना नहीं आता उनको कहते हैं निरक्षर फिर अपड महान अनपड़, साक्षर निरक्षर का विलोम मतलब जिनको लिखना पढ़ना आता है उसे क्या कहते हैं दसवें क्वेश्चन का कौन सा आंसर रहेगा निरक्षर साक्षर मराठी में भी देखा है हमने साक्षर निरक्षर बराबर तो ऑप्शन कौन सा सही है हमारा साक्षर ऑप्शन इज़ राइट आगे का क्वेश्चन निम्नलिखित वाक्य के किस भाग में वर्तनी संबंधी मतलब अर्थपूर्ण वाक्य बनने के लिए कौन सा शब्द गलत लिखा है वही हमें ढूंढना है आजकल दिल्ली के प्रगति मैदान में हस्तशिल्प प्रदर्शनी चल रहा चल रही है आजकल दिल्ली के प्रगति मैदान में हस्तशिल्प प्रदर्शनी चल रही है कौन सा शब्द अशुद्ध दिया है प्रगति मैदान में आजकल दिल्ली के हस्तशिल्प प्रदर्शनी चल रही है क्या आएगा यहाँ पे हम्म कौन से शब्द में त्रुटि दिखाई है हम्म आजकल दिल्ली के प्रगति मैदान में हस्तशिल्प प्रदर्शनी क्या किया है यहाँ पे अशुद्ध लिखा है इसलिए हमारा बराबर पर्याय कौन सा है ऑप्शन थ्री आगे का क्वेश्चन मुहावरों और उनके अर्थ का निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है <coughs> मुहावरा दिया है और उसका अर्थ तुरंत आगे दिया है कौन सा गलत है वो नहीं ढूंढना है हमें बराबर है ना कौन सा युग्म सही है कौन सा अर्थ सही है वही ढूंढना है हमें ठीक है निम्नलिखित में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है ठीक है दात न गलना मतलब पूरा बाद चलना दिन का फेर होना मतलब दिन भर भटकते रहना त्रिशंकु होना अधर में लटकते रहना दो दिन का मेहमान लंबे समय तक जीना अभी दो दिन का मेहमान इसमें पता चलता है कि लंबा आएगा क्या सिर्फ दो दिन मतलब हम्म वो गलत है तो सही अर्थ मुहावरों का हमें ढूंढना है कौन सा पर्याय सही रहेगा हम्म त्रिशंकु होना मराठी मध्य अपन वक्प्रचार बगित है त्रिशंकु अधिके धड़ तिकड़े हिंदी में क्या कहते हैं उसे अधर में लटकते रहना अधर ना ऊपर ना नीचे बीच में लटकते रहना त्रिशंकु होना अधर में लटकते रहना सही मुहावरा और सही अर्थ यहाँ पे दिया है इसलिए हमारा ऑप्शन कौन सा राइट है ऑप्शन थ्री लेक्चर पसंद आता है लेक्चर को शेयर कीजिए ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक तो ये लेक्चर शेयर होना चाहिए ठीक है आगे का क्वेश्चन तब की बात कुछ और थी फिर ऐसा नहीं होगा उपरुक्त वाक्य में प्रयुक्त तब फिर विशेषणों के सही अर्थ क्या है इनका सही अर्थ क्या रहेगा तब मतलब तब का अर्थ शब्द में और फिर का अर्थ बार बार ठीक है तब का अर्थ शब्द में और फिर का अर्थ बार बार देखो कौन सा सही है तब का अर्थ होता है उस समय और फिर का अर्थ है दोबारा तब का अर्थ है उस समय और फिर का अर्थ है अलग देखो तब का अर्थ है कहा और फिर का अर्थ है वर्तमान पूरा गलत है ठीक है तब का अर्थ उस समय ये सही है लेकिन फिर का अर्थ अलग नहीं हो सकता फिर फिर का अर्थ एक तो दोबारा होगा या बार बार होना तो तब का अर्थ उस समय ये सही है तब का अर्थ शब्द में ये गलत है हमारा कौन सा ऑप्शन सही आएगा समझ गया आपको मैंने क्या किया है? तब म्हणजे तेव्हा तेव्हा म्हणजे त्यावेळी त्यावेळी म्हणजे उस समय बरोबर आहे फिर म्हणजे पुन्हा पुन्हा म्हणजे दुबारा दुबारा म्हणजे बार बार ठीक आहे मग दुबारा कोणता पर्याय बरोबर येईल आपला पर्याय दोन बरोबर आगे का क्वेश्चन निम्नलिखित वाक्य में किस भाग में शब्द चयन संबंधी अशुद्धि दी अशुद्धि ढूंढनी है हमें हिंदी के प्रचार में बहुत बड़े बड़े संकट है क्या हिंदी के प्रचार में बहुत बड़े बड़े संकट है बड़े बड़े संकट है बहुत प्रसार में हिंदी के कौन सा शब्द अशुद्ध लिखा है क्या आएगा हिंदी के प्रसार में नहीं है क्या आएगा यहाँ पे प्रचार में हमारा कौन सा अशुद्ध है बड़े बड़े संकट है यह अशुद्ध भाग लिखा है पर्याय बराबर निम्नलिखित मुहावरे के लिए उपयुक्त तो सार्थक शब्द क्या है टक्का सा जवाब देना मतलब क्या टक्का सा जवाब देना साफ इनकार करना हिपकना बहाना करना लालच देना कौन सा आंसर सही रहेगा हम्म टक्का सा जवाब देना मतलब तकासा जवाब देना मतलब तुरंत इनकार कर देना हिचकिया मत नहीं लेना हाँ साफ इंकार कर देना पर्याय एक बराबर एसएससी भर्ती भरतीसाठी नवीन चॅनल है हमारा एसएससी एस सी जीडी दो हजार तेईस चोवीस के लिए टिक्कर मराठी एस एस सी एग्जाम नाम है हमारे टिक्कर मराठी चैनल का नया चैनल जीडी के लिए ओपन किया है हमने इस चैनल पे अब भी जीडी के सारे जो सब्जेक्ट है उसका लेक्चर लेक्चर उसके सब इस चैनल पे अपलोड होते हैं तो देर न करते हुए ये चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जहाँ पे आप अब भी है ठीक है आगे का क्वेश्चन हमारा गद्यांश पांच मार्क का है ठीक है पांच क्वेश्चन पांच अंडरलाइन दिए है मतलब रिक्त स्थान की पूर्ति करो ऐसा शब्द ऐसा क्वेश्चन आपने सुना होगा पहले म्हणजे काय करायचं रिकाम्या जागा भरायच्यात बघा वैसे तो सभी आयु वर्ग के लोग अपने अपने जन्मदिन डॅश डॅश मानते पर बच्चों में इस दिन को मनाने की उत्सुकता कुछ डॅश ही होती है म्हणजे वैसे तो सभी आयु वर्ग के लिए लोग म्हणजे सगळ्या आयु वर्ग म्हणजे बालपण असेल तरुणपण असेल म्हातारपण असेल यांच्यामध्ये हे झालं आयु वर्ग वैसे तो सभी आयु वर्ग के लोग अपने अपने जन्मदिन डैश डैश मानते हैं क्या आएगा यहाँ पे उत्सुकता मानते हैं प्रसन्नता पूर्वक मानते हैं स्वाभाविक मानते हैं या रोज मानते हैं क्या आएगा सब लोग क्या करते हैं जन्मदिन को हम्म प्रसन्नतापूर्ण प्रसन्नता पूर्वक मानते हैं ठीक है थीके? क्या आएगा जन्मदिन सॉरी मनाते हे प्रसन्नता पूर्वक मानते है मनात है मी सोच मनाने की उत्सुकता देखो मनाने की मनाने की उत्सुकता कुछ डॅश डॅश होती है सगळ्यांमध्ये जर लहान मुलांचा वाढदिवस असेल तर लहान मुलांच्या वाढदिवशी काय असतं अधिक प्राय हमेशा कम मुलांचा वाढदिवस कसा असतो हम्म वैसे तो सभी आयु वर्ग के लोग अपने अपने जन्मदिन प्रसन्नता पूर्वक मनाते है पर बच्चों में इस दिन को मनाने की उत्सुकता कुछ अधिक ही होती है म्हणजे त्यांच्याकडे उत्सुकता जरा जास्तच असते पुरे वर्ष मे हा दोन पर्याय बरोबर आपला सॉरी एक पर्याय बरोबर अधिक ठीक आहे अभि तिसरा क्या आएगा पुरे वर्ष में इस दिन की डॅश डॅश करते है काय करतो आता पूर्ण वर्षभर हा दिवस येण्याची आपण काय करत असतो वाट पाहत असतो वाट पाहत असतो म्हणजे इथं काय येईल बर कुठे गेला तीन वाट पाहत असतो म्हणजे प्रतीक्षा करते हे सहायता करते है विकसित करते है या सार्थकता करते है पुरे वर्षभर हम इस जन्मदिन का जो दिवस रहता है उसकी प्रतीक्षा करते है मतलब पर्याय एक बराबर लिखो या पे प्रतीक्षा जन्म पूरे वर्ष में इस दिन की प्रतीक्षा करते हैं आगे जब भी किसी के जन्मदिन में डैश डैश होते हैं लौटकर जरूर पूछते हैं कि हमारा जन्मदिन कब मनाया जाएगा क्या आएगा यहाँ पे जब भी किसी के जन्मदिन में डैश डैश होते हैं से लाता सामाजिक होते हैं अभिव्यक्त होते हैं विचलित होते है सम्मिलित होते हैं चार नंबर पे क्या आएगा सम्मिलित आएगा क्या सम्मिलित जब भी जन्मदिन में सम्मिलित जब भी किसी के जन्मदिन में सम्मिलित होते हैं मुंजे अपन जब तक जाते होते वह लौटकर जरूर पूछते हैं कि हमारा जन्मदिन कब मनाया जाएगा जन्मदिन पर घर को सजाया जाता है इस दिन सभी मित्र डॅश डॅश होते हे सगळे मित्र काय असतात या दिवशी सभी मित्र प्रेरणा होते हे संबंधित होते है एकत्रित होते है, है। बड्डे दिवशी सगळे मित्र काय असतात रे फुल असतात हा एकत्रित असतात ठीक है जन्मदिवसाच्या दिवशी बड्डेच्या दिवशी सगळे एकत्र होतो ना तो क्या आएगा यहाँ पे एकत्रित होते इस दिन सभी मित्र एकत्रित होते हैं आता बगा हुआ है सबाग्राफ वाचुन व्यवस्थित का वैसे तो सभी आयु वर्ग के लोग अपने अपने जन्मदिन प्रसन्नता पूर्वक मनाते हैं पर बच्चों में इस दिन को मनाने की उत्सुकता कुछ अधिक ही होती है पूरे वर्ष में इस दिन की प्रतीक्षा करते रहते हैं जब भी किसी के जन्मदिन में सम्मिलित होते हैं लौटकर जरूर पूछते हैं कि हमारा जन्मदिन कब मनाया जाएगा जन्मदिन पर घर को सजाया जाता है इस दिन सभी मित्र एकत्रित होते हे झालं आपलं लेक्चर एवढंच होतं ज्यांना आवडले सेशन मनापासून सेशनला लाईक करायचे से, प्रश्न कसे वाटत आहेत उतारा कसे आहे ते मला सांगायचंय कारण हे सगळं मी पीवायक्यू घेतलेलं आहे ठीक आहे त्यामुळे खूप महत्वाचे तुम्हाला कळणं हे सगळं तर इथं आपलं लेक्चर संपलेलं आहे आपलं टिक्कर मराठीची ऍप आहे बघा टिक्कर मराठी ऍप आहे प्लेस्टोरला इन्स्टॉल करून घ्या ऍप प्ले स्टोर वर जाऊन टिक्कर मराठी टाइप करा इन्स्टॉल करून घ्या ठीक आहे अशा पद्धतीने तुम्हाला पहिलं पेज ओपन होईल तुम्हाला जी पॅच पाहिजे मग कोर्स मध्ये जाऊ शकता तुम्ही आणि टेलिग्राम चॅनल सुद्धा टिक टिक आहे टिक्कर मराठीचा टेलिग्रामवर जाऊन टिक्कर मराठी पोलीस भरती बरेच चॅनल आहेत आपलं टिक्कर मराठीचे तर पोलीस भरतीचा पाहिजे असेल पोलीस भरती सरळ सेवाचा पाहिजे असेल सरळ सेवा त्यामुळे टेलिग्राम चॅनल पण आहे ऍप पण आहे प्रत्येकाने डाउनलोड करून घ्यायचं आहे ठीक आहे आणि सेशन आवडत असेल नसेल काय ते मला क्लिअर कट सांगून टाका ऑफलाईन कमेंट मध्य ठीक है बेटू उद्या पुन्ना तब तक टिक्कर मराठी के नए नए वीडियोस देखने के लिए टिक्कर मराठी एसएससी एग्जाम्स ये चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो पसंद आता, आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए और ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक शेयर करना ना भूलिए है। मिलते हैं कल तब तक बाय बाय टेक केयर विश ऑल द बेस्ट जय हिंद